हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मटन मसाला की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी है और बनाने में बहुत ही इजी। सबसे पहले मैंने मटन को अच्छे से 3-4 पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम एक प्रेशर कुकर लेंगे, उसमें हम सबसे पहले मटन डालेंगे और 2 मीडियम साइज़ की प्याज मैंने ली है, जिसको मैंने स्लाइसर में इस तरीके से स्लाइस कट कर लिया है। 1/3 कप में अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी। खड़े मसाले डाल देंगे कुछ। 10 से 12 काली मिर्च ली है मैंने, एक बड़ी इलायची ली है, एक स्टार फूल लिया है, 1 इंच के दालचीनी का टुकड़ा लिया है और 4 लौंग ली है। इन सभी चीज़ों को इसमें डाल देंगे। आधा कप भर के मैंने रिफ़ाइन ऑयल का यूज़ किया है, इसे भी मैंने इसमें डाल दिया है। 1 चम्मच भर के मैंने नमक लिया है, उसे भी मैंने डाल दिया है। 1 चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देंगे। 1 चम्मच फुल भर के धनिया का पाउडर डाल देंगे, इससे ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनती है। और आधा चम्मच भर के मैंने ये ज़ीरे का पाउडर लिया है और आधा चम्मच भर के मैंने ये दरदरी कुटी हुई सौंफ ली है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और मैंने 1 कप पानी इसमें डाल दिया है। सभी मसालों को हम मटन के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है ये मटन मसाला। अब हम कुकर का ढक्कन लगा लेंगे और हाई फ्लेम में इसमें 4 सीटी ले लेंगे। देखिए इसमें 4 सीटी आ चुकी है। अब हम इसका प्रेशर खुद से ही निकलने देंगे, उसके बाद इसे खोलेंगे। इसका प्रेशर खुद से निकल चुका था, उसके बाद मैंने इसे खोला है। अब हम मटन को अच्छे से भूनेंगे। हमें इसे लो टू मीडियम आंच पर अच्छे से भूनना है, जब तक इसके अंदर का जितना भी कच्चापन है सब अच्छे से निकल जाए जब तक। देखिए इस तरीके से मटन अच्छे से भुनना चालू हो चुका है। आँच को मैंने लो टू मीडियम रखा है, उसी पे मैं इसे भून रही हूँ। अब इसमें मैं 1/3 कप दही डाल दूँगी और उसे चलाऊँगी। दही से मटन के अंदर बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप चाहें तो इस जगह पर आप 2 टमाटर कट करके भी डाल सकते हैं। इसमें 1/4 चम्मच में पिसा गरम मसाला डाल रही हूँ। पिसा गरम मसाले से मटन में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और वो मटन भुन के भी बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है गरम मसाला डालने से। आप देख सकते हैं मटन में तेल ऊपर आ चुका है और ये मसाला बहुत ही अच्छे से मटन का भुन चुका है। अब मैं मटन को अच्छे से चला लूँगी। अब हम मटन चेक कर लेते हैं कि यह गला है या नहीं। ये हड्डी वाली पीस है, इसलिए हम इसे हटा देते हैं। हम जिसमें मटन ज़्यादा हो वो वाला पीस लेके चेक कर लेते हैं। थोड़ा सा पानी डाल दूँगी मैं पीस पे और फिर इसको तोड़ के देखते हैं। ये बहुत ही हार्ड है, अभी मटन गला नहीं है और मसाला अच्छे से भुन चुका है, तो अब हम इसे गला लेते हैं। 1 कप भर के पानी में फिर से इसमें डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स कर देंगे पानी को हम मटन के साथ। अब हमें मटन को गलाना है। मैं कुकर का ढक्कन लगा देती हूँ और इसमें मैं 3 सीटी लूँगी और 5 से 6 मिनट के लिए मैं इसको स्लो गैस पे पकाऊंगी। देखिए इसमें 3 सीटी आ चुकी थी, 5 से 6 मिनट हो चुके थे इसको स्लो गैस पे पकते हुए। मैंने गैस को बंद कर दिया है, इसका प्रेशर निकलने दिया था खुद से ही। अब हम मटन को चेक करेंगे कि ये गला है या नहीं गला है। देखिए अब इसको हम चेक कर लेते हैं। ये बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है, थोड़ा सा ठंडा करके फिर मैं इसको तोड़ती हूँ। ये देखिए ये बिल्कुल आसानी से टूट रहा है, मटन बहुत ही अच्छे से गल चुका है। अब मैं इसके ऊपर हरा धनिया डाल दूँगी और हरे धनिया को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे मटन में। अब मैं आपको इसे डिश आउट करके बता देती हूँ। देखिए टेस्टी सा झटपट बनने वाला मटन मसाला बनके तैयार हो चुका है। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए।